अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम इस वक्त करशन गांव के इलाके में जो तहसील पहलगाम का एक गांव है यहाँ पर है। यहाँ पर जो है दरियाए लिदर का बंद टूट गया है और गांव में पानी आना शुरू हो गया है। इसके अलावा हम जो है इस इलाके बिस्नीपुरा खौरीपुरा के बहुत सारे जो है गाँव में गए। हमारे साथ खानकाए हैदरी के रफ़क़ा भी शामिल हैं, हमारे साथ मौलाना शाहजाद अहमद लोन साहब भी शामिल हैं और भी बहुत सारे रफ़क़ा हमारे साथ हैं। और हमने बरमौका जो है अपने अजीज़ों जो जहाँ जहाँ रहते हैं जो है उनकी खबरगिरी की। करशन गांव में जो लिंक रोड जो बड़ी गांव में जो लिंक रोड है जो करशन गांव की तरफ आती है वहाँ का बंद भी टूट गया है और सड़क भी जो है बह गई है और सड़क के ऊपर से पानी बह रहा है और सिली गांव में भी जो है पानी का बहाव है और दुकानदार हजरात और घर वाले जो हैं वो भी जो है सैलाब की जद में आने को तैयार हैं। और इसी तरीके से हमने देखा कि सकडस का जो पुल है वो भी पानी जो है उसको ढा के ले गया है और वहाँ पर भी जो मज़ाफ़ात में जो बस्तियाँ हैं वो सैलाबी सूरत हाल से काफ़ी परेशान हैं और बगवनी में भी सदर बगवनी में भी सैलाबी सूरत हाल है। हमारी जो है आला हुक्काम से गुजारिश है कि इन इलाकों में जो भी नुकसान हुआ है, ख़ासकर हमारे साथ यहाँ पर बकरवाल कम्युनिटी के जो ये अजीज़ बैठे हैं, हमने कल भी एक जो है वीडियो में अपील की थी तमाम इलाके में अपने रफ़क़ा को कि जहाँ पर भी ये दरमांदा हो चुके हैं, फंसे हुए हैं, इनकी मावनत और एआनत की जाए। अल्लाह ताला के फजल करम से हमारे रफ़क़ा ने काफ़ी लोगों की बकरवाल फैमिलीज़ की मदद की है और बहुत सारे बकरवाल फैमिलीज़ जो सरकारी स्कूलों में उनको अब जगह मिली है और लोकल पॉपुलेशन ने भी काफ़ी इनके साथ ताउन किया है। हमारी आला हुक्काम से ये भी गुजारिश है कि इनके रख रखाव का भी जो है इन जैसे मौसमी हालात में अक्सर जो है ख्याल रखा जाए। और मेरी इस वक्त आला हुक्काम से ये गुजारिश है कि 2014 में जो सैलाब की सूरत हाल पैदा हो गई थी, 7 दिन में पूरा कश्मीर जो है सैलाब की जद में आ गया था। आज सिर्फ 1 या 2 दिन जो है बारिश हुई है और उससे भी ख़तरनाक सैलाबी सूरत हाल पेश आई है। 2014 में कहा गया था कि हम मास्टर प्लान बना रहे हैं जहलम और लिदर के डिसल्टेशन की और ड्रेजिंग की और दरियाओं के एम्बैंकमेंट उसको इनके बंदों को हम मजबूत कर रहे हैं। और आज 2025 में उससे भी बदतरीन सैलाबी सूरत हाल हमको दरपेश है। इसका मतलब है कि जो भी सरकारी सतह पर ये वादे किए जाते हैं, इसका मतलब है जो भी आला हुक्काम की सतह पर ये वादे किए जाते हैं, ये सिर्फ न्यूज़ एजेंसियों की जीनत बनते हैं और कागज़ों की जीनत बनते हैं। ऑन ग्राउंड हम अब देख रहे हैं अभी भी वो उससे भी बदतर सैलाबी सूरत हाल है। जो है गाँव है, इन्होंने डोर डंगर माल मवेशी जो है सेफर मकामात पर ले गए हैं, मकामों में पानी घुस गया। हम आड़ी गोल में थे, वहाँ पर जो है मकामों में पानी घुस गया है। और इसी तरीके से हमारी ये गुजारिश है कि इन जैसे एम्बैंकमेंट्स को मजबूत किया जाए ताकि आवाम आइंदा जो है परेशान कुन इन सूरत हाल से जो है दो चार न हो पाए। हमारी आला हुक्काम से भी गुजारिश है महज इखलाकी बुनियाद पर एज़ कंसर्न सिटीज़न हम भी ये हक रखते हैं कि जो हमारे ये बस्तियां हैं जिनमें हमारे अजीज़ रहते हैं, रफ़क़ा रहते हैं, इनकी जो है खुशबाशी के लिए, इनकी हिफाजत के लिए हम आला हुक्काम तक इनका ये दर्द